बॉन्जर किड्स में आपका स्वागत है। एक सुनहरी चिड़िया की कहानी। बहुत समय पहले की बात है। एक छोटे से गांव में एक लड़का रहता था जिसका नाम था राजू। राजू 10 साल का था और वह बहुत ही मेहनती और दयालु लड़का था। उसके माता पिता किसान थे और वे दिन रात खेतों में काम करके परिवार का पालन पोषण करते थे। राजू स्कूल जाता था और शाम को घर आकर अपने माता पिता की मदद करता था। वह जानवरों से बहुत प्यार करता था और हमेशा पक्षियों को दाना डालता था। एक दिन राजू जंगल में लकड़ियां इकट्ठा करने गया। जंगल घना था और वहां तरह तरह के जानवर और पक्षी थे। अचानक राजू को एक छोटी सी झाड़ी के नीचे एक सुनहरी चिड़िया दिखाई दी। वह चिड़िया घायल थी और उसका एक पंख टूटा हुआ था। उसकी सुनहरी पंख चमक रहे थे जैसे सोने से बने हों। राजू ने उसे देखा और उसका दिल पिघल गया। वह धीरे से चिड़िया के पास गया और बोला, बेचारी चिड़िया, तुम्हें क्या हुआ? मैं तुम्हारी मदद करूँगा। राजू ने चिड़िया को सावधानी से उठाया और घर ले आया। घर पर उसने चिड़िया के पंख पर दवा लगाई और उसे एक छोटे से पिंजरे में रखा। लेकिन वह पिंजरा खुला रखता था ताकि चिड़िया जब चाहे उड़ सके। उसने चिड़िया को दाने और पानी दिए। चिड़िया धीरे धीरे ठीक होने लगी। राजू रोज उससे बातें करता और कहता, तुम जल्दी ठीक हो जाओ, फिर उड़कर अपने घर जाओ। कुछ दिनों बाद चिड़िया पूरी तरह ठीक हो गई, लेकिन वह राजू के पास ही रह गई। एक रात जब राजू सो रहा था, चिड़िया ने मानव भाषा में बोलना शुरू किया। राजू चौंक कर उठा। चिड़िया बोली, राजू, तुमने मेरी जान बचाई है। मैं एक जादुई चिड़िया हूँ। मेरे पास विशेष शक्तियाँ हैं। मैं तुम्हारी मदद करूंगी और दूसरों की भी मदद करूंगी। लेकिन याद रखना, कभी लालच मत करना। राजू खुश हो गया। उसने चिड़िया का नाम रखा सोना। सोना अब राजू की दोस्त बन गई। वह दिन भर राजू के साथ खेलती और शाम को गांव में घूमती। सोना की सुनहरी पंखों से रोशनी फैलती थी, जो अंधेरे में भी रास्ता दिखाती थी। एक दिन गांव में सूखा पड़ गया। नदियां सूख गई और खेतों में फसलें मुरझा गई। लोग भूखे मरने लगे। राजू के माता पिता भी चिंतित थे। राजू ने सोना से कहा, सोना, क्या तुम कुछ कर सकती हो? सोना बोली, हाँ राजू, मैं बादलों को बुला सकती हूँ, लेकिन इसके लिए मुझे गांव के सभी लोगों की मदद चाहिए। वे सब मिलकर प्रार्थना करें। राजू ने गांव वालों को इकट्ठा किया और सोना की बात बताई। पहले तो लोग हंसे, लेकिन जब सोना ने अपनी जादुई शक्ति दिखाई और एक छोटा सा बादल बनाया, तो सब मान गए। सबने मिलकर प्रार्थना की। सोना ने अपनी पंख फड़फड़ाई और आकाश में उड़ गई। थोड़ी देर में बादल घिर आए और जोरदार बारिश हुई। खेत हरे भरे हो गए। लोग खुश हो गए और सोना को धन्यवाद दिया। इस घटना से गांव में सोना की प्रसिद्धि फैल गई। लोग अब सोना को सुनहरी मददगार कहने लगे। राजू को गर्व था कि उसकी दोस्त इतनी मददगार है। लेकिन राजू कभी घमंड नहीं करता था। वह कहता, सोना की शक्ति भगवान की देन है। हमें हमेशा दूसरों की मदद करनी चाहिए। कुछ समय बाद पड़ोसी गांव में एक बीमारी फैल गई। वहां के बच्चे बीमार पड़ रहे थे। डॉक्टर भी कुछ नहीं कर पा रहे थे। राजू ने सुना तो वह सोना के साथ वहां गया। सोना बोली, राजू, इस बीमारी का इलाज एक विशेष जड़ी बूटी है जो जंगल के गहरे हिस्से में मिलती है, लेकिन वहाँ खतरनाक जानवर हैं। राजू डरा नहीं। वह सोना के साथ जंगल गया। सोना अपनी रोशनी से रास्ता दिखाती गई। वे जड़ी बूटी तक पहुँचे।
वहाँ एक शेर था जो गुस्से में दहाड़ रहा था। सोना ने अपनी जादुई आवाज से शेर को शांत किया और कहा, शेर भैया, हमें जड़ी बूटी चाहिए। बच्चे बीमार हैं। शेर ने उन्हें जाने दिया। वे जड़ी बूटी लेकर लौटे और दवा बनाई। बच्चे ठीक हो गए। पड़ोसी गांव वाले राजू और सोना के शुक्रगुजार हुए। एक बार गांव में एक बूढ़ी अम्मा रहती थी जिनका घर टूटा हुआ था। बारिश में पानी टपकता था। राजू ने सोना से कहा, सोना, अम्मा की मदद करो। सोना बोली, राजू, मैं जादू से घर बना सकती हूँ, लेकिन हमें गांव वालों की मदद लेनी होगी। सब मिलकर काम करें। राजू ने सबको बुलाया। सोना ने अपनी पंखों से जादुई चमक फैलाई और सामग्री मजबूत बनाई। सबने मिलकर घर बनाया। अम्मा खुश हो गईं और बोली, भगवान तुम दोनों को आशीर्वाद दे। राजू और सोना की दोस्ती दिन ब दिन मजबूत होती गई। सोना हमेशा कहती, राजू, मदद करने से खुशी मिलती है। कभी किसी से कुछ उम्मीद मत रखना। राजू यह बात सीखता गया। वह स्कूल में भी दोस्तों की मदद करता। अगर कोई बच्चा पढ़ाई में कमजोर होता तो राजू उसे पढ़ाता। एक दिन एक अमीर व्यापारी गांव आया। उसने सोना को देखा और लालच कर बैठा। वह सोचा, यह सुनहरी चिड़िया मेरी होनी चाहिए। इससे मैं अमीर बन जाऊंगा। उसने राजू से कहा, बेटा, मुझे यह चिड़िया दे दो, मैं तुम्हें बहुत सारे पैसे दूंगा। राजू ने मना कर दिया। व्यापारी गुस्सा हो गया और रात को चुपके से सोना को चुराने की कोशिश की, लेकिन सोना जादुई थी। उसने अपनी शक्ति से व्यापारी को रोक दिया। व्यापारी डर गया और भाग गया। अगले दिन वह वापस आया और माफी मांगी। सोना बोली, लालच बुरी चीज है, मदद करो, लालच मत करो। व्यापारी ने सीख ली और गांव में एक स्कूल बनवाया। समय बीतता गया। राजू बड़ा हो रहा था। सोना हमेशा उसके साथ थी। एक बार जंगल में आग लग गई। जानवर डरकर भाग रहे थे। राजू और सोना वहां गए। सोना ने अपनी पंख फड़फड़ाकर बारिश बुलाई और आग बुझाई। जानवरों ने धन्यवाद दिया। एक और घटना हुई। गांव के एक बच्चे का खिलौना नदी में गिर गया। बच्चा रो रहा था। सोना ने उड़कर खिलौना निकाला। बच्चा खुश हो गया। राजू बोला, देखो, छोटी छोटी मदद से भी बड़ा सुख मिलता है। राजू अब समझ गया था कि सोना की शक्ति मदद करने के लिए है, न कि खुद के लिए। वह कभी सोना का गलत इस्तेमाल नहीं करता। सोना भी राजू की सराहना करती। एक दिन सोना बोली, राजू, अब मुझे जाना होगा मेरी दुनिया में वापस। लेकिन याद रखना, मदद का सिलसिला जारी रखना। राजू उदास हो गया लेकिन समझ गया। सोना उड़ गई। राजू ने उसके सिखाए पाठ को जीवन में अपनाया। वह बड़ा होकर एक अच्छा इंसान बना और हमेशा दूसरों की मदद करता रहा। कहानी की सीख, मदद करने से खुशी मिलती है। लालच मत करो, दयालु बनो। हमेशा दूसरों की भलाई सोचो। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।